सुनिए, गाड़ी के शौकीनों के लिए यह एक दिलचस्प बात है। आज मैं आपके सामने लाया हूँ एक प्रोडक्ट जो आपके ड्राइविंग के अनुभव को और भी खास बना देगा। एल्यूमिनियम टर्बो साउंड एग्जॉस्ट मफलर पाइप व्हिसल। इसे इंस्टॉल करना न केवल आसान है, बल्कि यह लगभग हर गाड़ी के एग्जॉस्ट सिस्टम के साथ मिलकर काम करता है। सबसे पहले इसे अपने वाहन के टेलपाइप में फिट करें और जब आप गाड़ी चलाएंगे तो आपको सुनाई देगी एक अनोखी टरबाइन जैसी आवाज। ये आवाज न केवल आपके सफर को मजेदार बनाएगी, बल्कि बाकी लोगों को भी आकर्षित करेगी, जो सोचेंगे कि आपकी गाड़ी में कोई खास टर्बो सिस्टम लगा है। ध्यान रहे कि इसे उतारना उतना ही आसान है जितना लगाना। ड्राइव को एक नई आवाज दीजिए और सभी का ध्यान अपनी ओर खींचिए।